एक आप चाहे जितना भी कोशिश करें, खींचते वक्त आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। ये शरीर का नेचुरल रिफ्लेक्स है। तो इन्हें कहा जाता है मोनक वेग, जो चांद के अंदरूनी बदलाव या पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से होते हैं। 3 हाँ, जब माहौल सूखा या कठिन होता है तो कुछ शेल वाले घोंघे 3 साल तक सोए रह सकते हैं। 4 हर इंसान की जीभ की बनावट अलग होती है और इसे पहचान के लिए इस्तेमाल भी किया जा सकता है। 5 बिल्लियां एक दूसरे से म्याऊं नहीं करती। ये आवाज वो सिर्फ इंसानों से कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल करती हैं।